बहुत से लोग मानते हैं कि गर्दन चटकाने से आराम मिलता है और तनाव कम होता है, लेकिन क्या यह वास्तव में सुरक्षित है? जब आप अपनी गर्दन चटकाते हैं तो आप वास्तव में अपने जॉइंट्स के बीच मौजूद गैस बुलबुलों को पॉप करते हैं। ये पॉपिंग साउंड कोई हड्डी नहीं होती, बल्कि गैस की आवाज होती है। हालांकि बार बार गर्दन चटकाना नुकसानदेह हो सकता है। इससे आपकी गर्दन की मांसपेशियों और लिगामेंट्स पर जरूरत से ज्यादा दबाव पड़ सकता है, जिससे आपको दर्द या चोट हो सकती है। अगर आपको गर्दन में लगातार दर्द है या आपको बार बार गर्दन चटकाने की जरूरत महसूस होती है, तो किसी प्रोफेशनल से सलाह लें। एक फिजियोथेरेपिस्ट या डॉक्टर आपकी गर्दन की सही देखभाल करने में मदद कर सकते हैं।